लो जी तैयार हो गया। हारता किसी का क्या करता है? अच्छा पहले सबको जय हिंद बोलो। और ये बता आजकल के लड़के पढ़े लिखे कैसे चलते मेला देख? मेला देखने कैसे चलते आजकल के लड़के? सलमान खान वाला जब बताओ, सलमान खान वाला। और ये बता जब गांव में सरपंच बने हैं तो वोट मांगने कैसे चलते सरपंच? और भगवान के मंदिर में माथा कैसे टेके हैं? और बुढ़ापा आ जा तो बूढ़े कुकर चलना धोती बांध के। और सासरे की तैयारी हो गई, मोटर गाड़ी नहीं चलती थी, घरवाली को लेने कैसे चलते थे भाई? ससुराल में कैसे चलते थे भाई घरवाली को? ससुराल में आ गया वही लड़की को लेके। तुम्हारे माता पिता ठीक होंगे घरे? पड़ोसी पड़ोसी सारे बीमार हैं, सबको नमूनिया हो गया। और तू ठीक है? तू लड़की को लेने आया? लड़की लड़का ले रहा है, शर्म तो कर ले। और सही बता दे जाना आगे नहीं जाना। क्या रही है? कुछ कमा के लाया है? क्या लाया लड़की के लिए? कुछ कमा के क्या लाया है? अबे 100-200 रुपए मांग रही है लड़की, ये लाया है? सारे बाबूजी फैसला करते मान जाएगा, फैसला कौन करेगा? देख लड़की चली जा, तू हंस रही है? ज्यादा ना हंस, चली जा। क्या बात है? क्या रही है? शराब पीता है? शराब पीने क्या लड़के? मैं जूनर। और इसका लाइसेंस है तुम्हारे पास? लाइसेंस। अच्छा बेइज्जती हो गई, लड़की को घर में रखेगा, दूसरी शादी करेगा, कौन कौन चलेगा शादी में? अरे भाई उन्हें ठंडे पिलाएगा, रसगुल्ले खिलाएगा और क्या खिलाएगा पार्टी में? पूरी बारात में कोई नहीं जाएगा। अच्छा पहले तेरी शादी करा दूं, राजीनामा करा तो शाम का टाइम 3 आइटम शक्ति वाले दिखा, शक्ति वाले देखना जी बंदर कितना मोटा नहीं कितना छोटा, लेकर नहीं सकता 2 बारी। दूसरा नंबर ये बताएगा साहब 4000 बंदर गवर्नमेंट ने फौज बनाई थी, देश को बचाया था, गोली चलाई थी, ये बताओगे साहब। तीसरा नंबर ये बता देगा साहब ये नोट कितने का है, और कल माबस का दिन है पापा ये भी बता देगा किस किस का काम बनेगा, किसका भला होगा बता देगा। उनके बच्चों की नौकरी में, रोजी रोजगार में, पढ़ाई लिखाई में दुआ कर देगा, घर में सुख शांति रहेगी।